नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल योर लाइफ योर वे। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कफ खांसी के बारे में। खांसी को आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा और कोशिश करूंगा कि जब भी आपको या आपके परिवार में किसी को खांसी होए तो आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, आपको कब चिकित्सक की सलाह लेनी है, कब खुद से निर्णय ले सकते हैं, क्या क्या इमरजेंसी होती है, क्या क्या टेस्ट होते हैं, सब प्रकार की जानकारी दूंगा। जुड़े रहिए मेरे साथ में वीडियो के अंत तक। जिस किसी ने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले वो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली ऐसी और कई अन्य वीडियो आपको आपके नोटिफिकेशंस में मिल सके। वीडियो अगर पसंद आती हो तो कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस अभी बना रहा हूँ मैं, जो कि आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कफ खांसी होती क्या है। खांसी को अगर आसान शब्दों में समझा जाए तो खांसी एक नेचुरल रिफ्लेक्स है बॉडी का। जब भी आपके गले में कोई इरिटेशन होता है तो उसे साफ करने के लिए खांसी उत्पन्न होती है। टाइम ड्यूरेशन के आधार पर खांसी को 4 भागों में डिवाइड किया गया है: एक्यूट, सब एक्यूट, क्रॉनिक, रिफ्रैक्टरी। जब भी खांसी को 1 से 3 सप्ताह हो जाते हैं तो इसे एक्यूट कफ में शामिल किया जाता है। जब भी आपकी खांसी को 3 से 8 सप्ताह हो जाते हैं तो इसे सब एक्यूट माना जाता है। और अगर 8 सप्ताह से ज़्यादा की आपकी खांसी हो गई है तो इसे क्रोनिक कफ में इंक्लूड किया जाता है। इसे परसिस्टेंट कफ भी कहा जाता है। लास्ट आता है रिफ्रैक्टरी कफ। रिफ्रैक्टरी कफ उसे कहा जाता है जब किसी भी प्रकार के ट्रीटमेंट से आपकी खांसी पर कोई असर नहीं होता है या वो सही नहीं होती है तो इसे रिफ्रैक्टरी कफ कहा जाता है। कोई म्यूकस या एक्सपेक्टोरेशन जमा हो रहा है तो उसे निकालने वाले कफ को प्रोडक्टिव कफ कहते हैं, जबकि सूखी खांसी को नॉन प्रोडक्टिव कफ कहा जाता है। कफ के साउंड के आधार पर भी कफ को कई भागों में डिवाइड किया गया है, जैसे वूपिंग कफ, विजिंग कफ, बार्किंग कफ। ये सब अलग अलग साउंड के बेसिस पे इनको डिवाइड किया गया है। खांसी के अगर कारणों की बात करी जाए तो कॉमन कारण में आता है स्मोकिंग, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल होना, डस्ट पॉल्यूशन होना, यदि घर में पेट्स है तो उनके कारण भी होती है, कोई म्यूकस अगर फंस रहा है तो उसमें होती है, कुछ प्रकार की मेडिसिन होती है जैसे ब्लड प्रेशर के लिए एसी इनहिबिटर्स लेते हैं तो उनसे भी होती है, कुछ प्रकार की मेडिकल कंडीशंस भी होती है जिसके कारण कफ होता है, खांसी होती है, जैसे कोल्ड, फ्लू, एक्यूट ब्रोंकाइटिस, ब्रोंकियोप्टेसिस, साइनोसाइटिस, निमोनिया, वूपिंग कफ, अस्थमा, एलर्जिस। ऐसे बहुत सारे कारण हैं जिनके कारण कफ होता है। कुछ और भी मेडिकल कंडीशन होती है जैसी क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और कई अदर प्रकार की एलर्जीज। इन सभी को खांसी के कारणों में शामिल किया गया है। क्रोनिक कफ के कारणों की बात की जाए तो इसमें शामिल है क्रोनिक अस्थमा, क्रोनिक एलर्जीज, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्सेस, थ्रोट डिसऑर्डर इंक्लूडिंग वोकल कॉर्ड डिसऑर्डर, पोस्ट नेजल ड्रिप, या फाइनली आता है हार्ट फेलियर। ये बात तो हुई आपके कारणों की। इसका निदान क्या करें, इसे कंट्रोल कैसे करें, कैसे रिलीव किया जा सकता है। अगर किसी चीज के फंसने के कारण या कोई स्मॉल इरिटेशन के कारण आपको सडन कफ हुआ है तो आप तुरंत गुनगुना पानी पी सकते हैं, या आपके थ्रोट को स्मूथ करने के लिए कोई भी पदार्थ ले सकते हैं, जैसे चाय है, कॉफ़ी है, या फिर आप शहद ले सकते हैं। कोई भी ऐसा ड्रिंक जो आपके थ्रोट को स्मूथ कर दे। खांसी के साथ में यदि आपको बुखार है या खांसी को ज़्यादा टाइम हो गया है तो आपको आपके डॉक्टर से मिलना है। हो सकता है आपके डॉक्टर्स आपकी जो मेडिसिन चल रही है उसमें कुछ हेर फेर करें, या ऐसी इनहिबिटर्स चल रही है तो उसे चेंज करें। GERD गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज है तो हो सकता है आपके डाइट में कुछ चेंजेस करें, या गैसेस से रिलेटेड आपको दवाई दे, एंटासिड्स दे जिसके कारण बेल्चिंग ना हो या खांसी ना हो। तो इन सब चीज़ों के लिए आपको अपने डॉक्टर से मिलना होगा। आगे हम बात करते हैं कि खांसी को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है। बड़े ही आसान तरीके हैं इसे प्रिवेंट करने के। आपको वैक्सीनेशन करवाना चाहिए कोविड-19, इन्फ्लुएंजा या निमोनिया के लिए। अवॉइड पीपल हु आर इल, जो बीमार पेशेंट है उनसे दूर रहना चाहिए। बार बार आपकी आँखों को, नाक को और मुंह को हाथ नहीं लगाना चाहिए। वॉश योर हैंड फ्रिक्वेंटली। और कहीं भी हॉस्पिटल या ऐसी जगह पर जाते हैं जहाँ पर कोई बीमार है या उससे मिलने जाते हैं तो अपना मास्क जरूर पहन के जाएं। ये छोटी मोटी अगर सावधानियां आप रखेंगे तो हो सकता है कि आपको खांसी ना हो। जब भी आपको खांसी के साथ में बुखार आता है, सांस फूलती है
या सर्दी होती है या कोई अन्य कोई लक्षण होते हैं, जैसे कमजोरी हो रही है, भूख नहीं लग रही है, उल्टी जैसा मन करता है, सोने सोने जैसा मन करता है, तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। आप सभी के घर में ये SpO2 प्रोब होना चाहिए। जब भी खांसी होती है या सांस फूलती है, अगर आप ये चेक करते हैं ऑक्सीजन लेवल आपका 95 के नीचे आता है, तो आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। बहुत ही आसान सा डिवाइस है, हर मेडिकल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये बात थी आज खांसी से रिलेटेड, कफ से रिलेटेड। इससे जुड़ी और भी कई जानकारियाँ देना चाहता हूँ, लेकिन आपके प्रश्नों का इंतज़ार है, तो जुड़े रहिए मेरे साथ। मिलूंगा अगली वीडियो में फिर रात 9 बजे। तब तक के लिए नमस्कार।